हेलो दोस्तों, नाम गोविंद कुमार है। ठीक है, आपको मैं एक नया प्रोडक्ट का वीडियो दिखा रहा हूँ। आंसू का प्रोडक्ट है ये, सॉरी वासु का प्रोडक्ट है, वासु हेल्थ केयर का। देखिए जी कफ सिरप है, आप देख सकते हैं। इसको पास से दिखा देता हूँ। एक कफ के लिए यूज़ किया जाता है। ये ज़्यादा इफेक्टिव दवाइयों में से एक है। अगर आपको मैंने जितने अब तक बताया है दवा आयुर्वेदिक टाइप में, अगर वो आपको इतना पसंद नहीं आता तो आप ये दवा यूज़ कर सकते हैं। ये भी अपने इंडिया का प्रोडक्ट ही है। ठीक है, इंडियन कंपनी से बनाती है, तो आप इसे एक बार ज़रूर लीजिएगा। इसे का जो कंटेंट है सेम कंटेंट टाइप में ही है। ये मीठी दवाइयाँ हैं। आपको अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लीजिए, देख लीजिए। वासुकी में आपको ज़्यादा कोई बिजनेस बताना नहीं चाहता। ठीक है, थैंक यू सो मच। नहीं यार।